एक बार एक नन्ही चिड़िया जंगल में लगी आग को अपनी चोंच में पानी भर भर कर बुझाने की कोशिश कर रही थी। एक हाथी ने उसे देखा और हंसकर बोला, तुम्हारी 2 बूंद पानी से ये भयानक आग कैसे बुझेगी? चिड़िया ने बड़ी मासूमियत और हिम्मत से जवाब दिया, मुझे पता है मेरे पानी से आग नहीं बुझेगी, लेकिन जब भी इस आग का इतिहास लिखा जाएगा, मेरा नाम तमाशा देखने वालों में नहीं बल्कि आग बुझाने वालों में होगा। सीख, काम बड़ा हो या छोटा, मायने ये रखता है कि आप सही वक्त पर किस तरफ खड़े हैं।